क्योंकि जब तक यार वॉइस में दिक्कत आएगी कैसे होगा यार, मुझे तो खुद समझ में नहीं आ रहा है। क्योंकि हो सकता है यहाँ से जो है कैमरे में अब। तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू राइडर बॉय सल्लू। मैं हूं आपका दोस्त शैलेंद्र। और गाइज अभी फाइनली क्या है कि यार जो मैंने अपना मोटो व्लॉगिंग सेटअप किया था, तो बहुत जगह मुझे क्या है कि दिक्कत आई थी मोटो व्लॉगिंग करने में। क्योंकि यार एक्चुअल वीडियो तो हमारी ओके रिकॉर्ड हो गई थी, लेकिन वीडियो के आगे जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी वो थी वॉइस प्रॉब्लम। और वॉइस प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा कि मैं खुद इतना इरिटेड हो गया कि मुझे ऐसा लगने लगा कि यार मैं क्या बताऊँ। लेकिन अभी फाइनली क्या है कि आज जो मैंने कल संडे था, तो संडे को मैंने तीन रिकॉर्ड किए मैंने वीडियो के। तो तीन में से थर्ड रिकॉर्ड मेरा हुआ है, वो बिल्कुल ओके हुआ है। और मैंने फाइनली सोच लिया था कि अगर अब रिकॉर्ड अच्छा नहीं हुआ तो मैं सब कुछ हटा दूंगा। यार क्या मैं फालतू में बहुत यूट्यूब पे वीडियो देखी, बहुत सारी चीज़ें देखी। तो एक बार मैं आपको रिकॉर्डिंग दिखाता हूँ, फिर मैं बताता हूँ आपको। और हम चल दिए सामने घर की तरफ। और भाई मैं ना हो गया हूँ परेशान। और यार मैं सबसे ज़्यादा परेशान हूँ वॉइस के चक्कर में यार। क्योंकि यार वॉइस ढंग से रिकॉर्ड नहीं हो पा रही है और मुझे भी पता नहीं चल पा रहा यार कि आखिर दिक्कत कहाँ आ रही है। सारी सेटिंग कर ली है, अब पता नहीं मैं सेटिंग में कहीं भूल चूक कर रहा हूँ या क्या कर रहा हूँ, तो कुछ नहीं है। और अभी निकल चुका हूँ आगे की तरफ और देखता हूँ यार अभी क्या फ़र्क पड़ता है, क्या फ़र्क नहीं पड़ता है। क्योंकि जब तक यार वॉइस में दिक्कत आएगी कैसे होगा यार, मुझे तो खुद समझ में नहीं आ रहा है। क्योंकि अंदर की रिकॉर्डिंग देखो या बाहर की रिकॉर्डिंग देखो, अब ये नहीं पता चल रहा कि यार ये दिक्कत आ क्यों रही है। एक्सटर्नल मिक जब लगा हुआ है फ़ोन में, तो बाहर की वॉइस कैप्चर क्यों कर रहा है ये। तो गाइस जैसे कि आपने रिकॉर्डिंग देखी कि एक में क्या है कि बिल्कुल ये आवाज़ बहुत तेज जो है बाहर की नॉइज़ लेवल ले रहा है, बहुत तेज मेरी आवाज़ कम और बाहर की आवाज़ ज़्यादा आ रही है। तो वीडियो बनाइए, सेकंड वीडियो आपने देखी होगी है, उसमें क्या है कि वॉइस तब भी ओके आ रही है। क्योंकि और ये गाइस बहुत मेहनत करने के बाद आई है। क्योंकि मैंने अपने जो हेलमेट है, हेलमेट के सारे मतलब कि जितने भी एयर के ऑप्शन थे जहाँ से एयर पास हो रहा था, वो सबको मैंने क्या हुआ कि क्लोज़ किया है। और क्लोज़ किया तब मेरी जाके ये वीडियो जो है एक्यूरेट हुई है, नहीं तो ये नहीं हो पाती। और अभी तो फिर मैं ट्रायल लूँगा, लेकिन वॉइस अभी एक्यूरेट है तो मुझे अपनी मैं ब्लॉग्स को कंटिन्यू रखूँगा। और आपको एक बात बता दूँ कि कैसे आपको भी अगर दिक्कत आ रही है, मैं जानता हूँ कि जो जो नया ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं सबको दिक्कत आएगी, तो आप इसे कैसे सोल्व करेंगे वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो भाई अगली वीडियो, ये वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो गाइस मैं इसका नेक्स्ट पार्ट बनाऊँगा। वो बनाऊँगा मैं, कल ब्लॉग मेरा आ जाएगा। वो नेक्स्ट ब्लॉग जो आएगा मेरा, उसमें मैं यही समझाऊँगा कि कैसे आप नॉइज़ लेवल को कम कर सकते हैं, जिसमें कि खाली कैमरा सेटिंग भी बहुत मायने रखती है। कैमरा सेटिंग हो गई, क्योंकि जो कैमरे की सेटिंग होती है उससे ही फ़र्क पड़ता है कहीं ना कहीं। और हेलमेट का भी फ़र्क पड़ता है। तो मैं वो सारी चीज़ें आपको बताऊँगा कैसे आप कर सकते हैं। तो भाई ब्लॉग जरूर देखिएगा। और गाइज़ अभी आपको कैसा लगा, जो अगर आप भी इस प्रॉब्लम से अगर आप भी इस प्रॉब्लम से परेशान हैं, तो भाई सॉल्यूशन मिल जाएगा, मैं बताऊंगा। क्योंकि देखो मैं वो चीज़ बता रहा हूँ जो प्रैक्टिकली मैंने किया है, तो आप परेशान ना हो। मैं तो बहुत परेशान हो गया। बाकी अगली वीडियो में आपको जरूर बताऊंगा कि कैसे आप इससे बच सकते हैं। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और भाई के मोटो व्लॉग नेक्स्ट संडे से आने लगेंगे। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।